अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं अहमद रजा खान और आप देख रहे हैं अहमद के साथ। तो एक बार फिर आज के लालू के बर्ड्स मार्केट में आइए दिखाते हैं कौन कौन से बर्ड्स आए, क्या रेट्स वगैरह चल रहे हैं। लेकिन उससे पहले चैनल भी नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल वाले पेज ऑन करें। आइए वीडियो करते हैं हम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं असलम भाई? क्या लाए आज आप? मैं कॉकटेल लेकर आया था, 3 जोड़ा 1 पीस, तो 1 जोड़ा तो बेच दिया है। सही। 2 हीनो का जोड़ा है। सही। 1 क्रीम की मादी है। तो क्या रेट्स वगैरह? 10-10 हजार का दे रहा हूँ। क्रीम की मादी 2,500 का। 2,500। सही। अडल्ट है, फर्स्ट ब्रीड करेंगे? नहीं, बिल्कुल जोड़ा है और अडल्ट है। चले, नंबर बताएं। नंबर 03153968 और लोकेशन औरंगी टाउन। औरंगी टाउन है वहाँ हमारी शॉप भी है। ईद के बाद फुल इंशाल्लाह फुल बर्ड्स वगैरह लेके सब लालू खेत में एंट्री हो जाए। बिल्कुल एंट्री। चले, अब ईद के बाद अब रमजान आने वाला है। सही है, ठीक है। चले, अल्लाह हाफिज़। थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। भाई क्या हाल है आपके? तबीयत सब सही है? अल्हम्दुलिल्लाह। बॉस कौन से बर्ड्स लाए हैं हमारी व्यूअर्स के लिए? आपकी रेंज कम आ गया हूँ। वेलकम टू शानी लवर्स। आज हमारे पास क्रीमिनो, डेकिनो, अल्बाइनो, स्प्लिट पैल फेलो बहुत सारी वैरायटी मौजूद है। 2,000 रुपये जोड़े के हिसाब से हम दे रहे हैं। विजुअल पैल फेलो का जोड़ा हम दे रहे हैं 4,000 रुपये का, और आपके व्यूवर्स के लिए कुछ डिस्काउंट दिया हुआ है कि 4,000 रुपये में विजुअल पैल फेलो कोई भी नहीं देगा। और पारबिलू के निकले में ऐसा नहीं है ग्रीन है। अच्छा, ठीक है, पारबिलू टू बिलू में है ऐसा। ये जोड़ा 4,000 रुपये में हम दे रहे हैं विजुअल का। ठीक है, तो व्यूवर्स मेरा कांटेक्ट नंबर नोट करें 03032005 लोकेशन है अजीजाबाद शानी लब्बर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आशिफ भाई क्या हाल है आपके? अल्लाह का शुक्र है, मालिक का बड़ा करम इस परवरदिगार बॉस का। क्या लाए व्यूअर्स? क्या लेकर आए हैं हम? आपको पता है हम तो रनिंग आइटम पे ही होता है अल्हम्दुलिल्लाह। ओगो देखें, पेटल चेक करें आप, आपकी तबीयत खुश हो जाएगी। सोने चांदी हाँ, मक्खन मलाई बोटी माल होता है वो है हमारे पास। जैसे गुलाब जामुन मुंह में रखो घुल जाता है, ऐसे ही है। तो भाई क्या रेट्स वगैरह? ये 7,000 रुपये का पेयर पड़ेगा आपको ओगो का। सही है। और इसके स्प्लिट जो है नीचे वाले वो 6,000 रुपये का पड़ेगा। वो 5,000 रुपये का दूंगा आपके रेफरेंस। 5 का लगा देंगे। 5 का लगा देंगे। इसके अलावा आ जाए ब्लैक फेस। 8,000 रुपये का पर पीस है। ब्लैक विंग का पेयर पड़ेगा 6,000 का बनता है, आपके रेफरेंस आएगा 5,000 का दूंगा बस। ब्लैक फेस जो है अडल्ट है, तैयार है, तैयार जाने बस वेट करेगा। बेहतरीन हो गया यार। और बोले चलो, इसके अलावा आपको दूसरे बर्ड भी मिल जाएंगे, मेरे घर पे हैं। जिसको चाहिए फिंचे वगैरह चाहिए वो भी मिल जाएंगे मेरे पास। सही। नंबर लोकेशन शादमान टाउन कराची, मेन सकिया सेंटर चौरंगी। मोबाइल नंबर है 0300258461। अस्सलामुअलैकुम। सलाम भाई क्या हाल है? तो सब सेट है भाई आपकी? अल्हम्दुलिल्लाह। क्या ले आया आज हमारी वर्ड्स के लिए? भाई आज जो है ब्लैक फेस लेके आए हैं। ब्लू के अंदर है, ग्रीन में है। ठीक है, क्या रेट्स वगैरह? ब्लू जो है वो 15,000 रुपये है, ग्रीन जो है 13,000 रुपये। सही। सही है। अच्छा, इसमें कुछ दाने होगो ब्लड के भी है। अच्छा, होगो सही है ना। इसके अलावा ये कॉम्बो है। सही है, सारा कॉम्बो है, सब मार्किंग वाला बर्ड है ये। सही। कॉम्बो क्या रेट? 55,000 रुपये पेयर है। ठीक है। इसके अलावा ब्लैक विंग्स है। ब्लैक विंग जो है वो 5,000 रुपये पेयर है। पेयर 5,000। सही। इसके अलावा ये रेसिसिपाइड है, टीसी भी है, रेड आई है। सही। ये सारा बड़ा माल है, सब तैयार माल है ये। इसके क्या रेट? ये 10,000 रुपये पेयर है। पेयर 10,000। हाँ। इसके अलावा ब्लैक पेटल्स के अंदर है, ऑफलाइंस के अंदर है। सही। 7,500 रुपये का रेट है पड़ेगा। सही। इसके बाद फैलो है, 18,000 रुपये पेयर है फैलो का। इसके बाद डोमिनेट पाइड है, स्पेंगिल है, सारा कलर वाला माल है, सब तैयार माल है। 8,000 रुपये पेयर। 8,000। रेट्स नंबर बता दीजिए। 031582771165। बाकी लोकेशन अबुल हसन अस्मानी। जज़ाकल्लाह, थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। भाई क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह का एहसान। कौन से बर्ड्स लाए हुए आज हमारे पास? क्रिमिनो है, डेकिनो है, लोटिनो पिछड़ियाँ है, एल्बिनो रेड आई है। ये सब 2,500 रुपये जोड़ा है। अच्छा। इससे नीचे आ जाए ब्लू अपना पार ब्लू, ये सब 2,000 रुपये जोड़ी है। 2 और भी बहुत सारी वैरायटी हमारे पास मौजूद होती है। किसी भाई को नर मादा कंफर्म चाहिए हो तो हमसे आगे परचेज कर सकता है। और अगर कोई भाई कराची के अंदर बीमारी के हवाले से या पेरिंग के हवाले से कोई भाई परेशान है तो आप हमें जरूर कांटेक्ट करें। कांटेक्ट से पहले यूट्यूब को लाइक करना ना भूलें। ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। ये भी बच्चे बहुत मेहनत कर रहे होते हैं, ये भी बेचारे धूप में हमें ढूंढते हैं, कभी कहाँ ढूंढ के हमारे पास पहुँचते हैं, फिर वीडियो बनाते हैं। तो इनको ज़्यादा लाइक शेयर कमेंट करें। अगर कोई असील मुर्गियों के या हीरा मुर्गियों के शौकीन है वो भी हमें कांटेक्ट करें। कांटेक्ट नंबर हमारा है 03302397 पे आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। जज़ाकल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। क्या हाल चाल? अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुनाएं।
दोनों के अल्फाज टकरा गए। कौन से पिंचेस लाए हुए? मैं मिक्स है, इसके अंदर मोटेशन सही है। इसमें 1500 रुपए से लेके 7000 रुपए तक का है। अच्छा ठीक है, सही। कॉमन मेरे पास खत्म है, सनो वाइट, पेंगविंग ये अभी नहीं है, कॉमन सेल हो गई है। कॉमन सेल हो गई है। सही। इसके अलावा ये डफ है, डफ आपको मिल जाएगा, डफ आपको मिल जाएगा डायमंड पाइट 1500 रुपए, ब्लू पाइट 2500 रुपए। ठीक है, इसके अलावा इसमें अगर आएंगे तो फोन जावा की फीमेलें हैं, ये आपको मिल जाएगा, ये आपको मिल जाएंगी 1200 रुपए पर पीस। सही। ठीक है, बेंगलाइज 1000 रुपए जोड़ा। मेरा नाम अनवार, नंबर 0333341237, लोकेशन मेरी सरजानी है। जज़ाकल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। कैसे मैं मंगल आप? अल्लाह का शुक्र है भाई। कौन से बर्ड्स लाए हुए हमारी व्यूअर्स के लिए? भाई लेडी गोल्डन है 9000 का पेयर, शार्पटेल खत्म हो गई, यहाँ पे 12000 का पेयर है शार्पटेल का वैसे। सेल हो गई। हाँ यहाँ पे अल्लाह का शुक्र है। माशाल्लाह जबरदस्त। ऑल 17000 का है, और अपने ये बेंगलाइज 700 रुपये दाना, फोन जावा 2500-3000 रुपये जोड़ा, वाइट और सिल्वर 1500 रुपये जोड़ा। चले सही। नंबर दीजिएगा। 0306194025, लोकेशन है 4K चलेंगी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? तो सब चले अल्हम्दुलिल्लाह, आपकी दुआ। आज कुछ बर्ड्स वगैरह नहीं लाए क्या? बर्ड वगैरह काफ़ी ज़्यादा भर के लेके आया था माशाल्लाह, अल्लाह पाक ने बहुत करम किया माशाल्लाह से। आज काफ़ी ज़्यादा क्वांटिटी में सेल हो गए। फुल ऑरेंज के 2 जोड़े अल्हम्दुलिल्लाह और सेल हो गए। अभी 2 और ये बचे हुए हैं। बाकी लाइट बैग वगैरह ऑरेंज पड़े हुए हैं, CFW ऑरेंज है, और BFVV वगैरह और ट्रिपल ब्लैक और 2B वगैरह के जोड़े पड़े हुए हैं। बल्क क्वांटिटी में मोटेशन फिंचे घर पे भी अवेलेबल है, किसी भाई को चाहिए बल्क क्वांटिटी में फिंचे, और जावा सिल्वर जावा ये बड़ी हुई हैं, चाहिए तो बल्क क्वांटिटी में मिल जाएंगे, बहुत ही मुनासिब पैसे में मिल जाएंगे। जिस भाई को चाहिए मैं वीडियो के साथ रेट साइन कर दूंगा, मगर जो हो सकेगा आपके व्यूअर्स के लिए मुनासिब कर देंगे इंशाल्लाह। जितने कम से कम कर सकते हैं कर देंगे। अच्छा, इसके अलावा 20 खाने वाले पिंजरे पड़े हुए हैं मेरे पास घर पे, किसी भाई को चाहिए तो वो कांटेक्ट कर सकता है। 20 खाने वाले पिंजरे और सिल्वर जावा घर पे अवेलेबल है बल्क क्वांटिटी में। अच्छा, आम दिनों में मैं जोड़िया बाजार पे होता हूँ, दाल चावल गरम मसाले और खजूर का होलसेल का बल्क क्वांटिटी में काम है। किसी भाई को बल्क क्वांटिटी में चाहिए हो दाल चावल गरम मसाले होलसेल रेट पे बल्क क्वांटिटी में, मगर पूरे पाकिस्तान में कार्गो हो जाएगी। ठीक है भाईजान, इसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें गरम मसाले के अलावा भी चीज़ें होती हैं जोड़िया बाजार में, वो भी किसी भाई को चाहिए तो वो भी मिल जाएंगी। नाम मेरे एजाज है, लोकेशन मेरी जोड़िया बाजार है। 0315921124, 031592112424। जज़ाकल्लाह भाई। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं यूसुफ आप? अल्हम्दुलिल्लाह। क्या लाए हुए आज हमारी व्यूअर्स के लिए? अल्हम्दुलिल्लाह, ये बहुत सारे वैरायटी है। ये ऑरेंज के पेड़ हैं, फुल ऑरेंज है, हाफ ऑरेंज है, इसके अंदर मुख्तलिफ मोटिशन है, ईजाबेल है, लाइट बेग, फोन कलर है ना, कोई भी भाई लेगा इंशाल्लाह बेहतरीन मोटिशन आपको 10,000 का पेड़ मिलेगा। ठीक है जी, और अंडर साइज़ है, और इस तरह जो ना किंग एग्जीबिशन साइज़ मिल जाएंगे। ठीक है, ये मेल हैं, और हाफ ऑरेंज का 7,000 का, फुल ऑरेंज 10,000, नीचे जो है ना फीमेल हैं ये सारी। ठीक है, बेहतरीन क्वालिटी के अंदर, और नीचे सिनो वाइट है, सिनो वाइट 2000 का पेड़ है, कोई भी भाई लेगा इंशाल्लाह। ये सारी फीमेल हैं। इससे नीचे जो है ना फैंसी फ्लोरोइडा के हैं, वो आपको जो ना 3000 का पेड़ मिलेगा, और बाकी मेल है सिनो वाइट के। बाकी कॉन्टैक्ट नंबर 03337999262। इतवार। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अहमद भाई कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुनाए तबीयत सब सेट है? क्या लाए हुए आज हमारी व्यूअर्स के लिए? यार अहमद भाई माल तो काफ़ी लाया था, छाटी हो गया। अब ब्लैक फेस है मेरे अंदर, इसके पास अपना 20,000 रुपये डिमांड है पेयर की, ब्लैक फेस की। ब्लैक विंग है, स्प्लिट ब्लैक फेस है, 15,000 रुपये पेयर की डिमांड। TCB है लेमन में ऑफलाइन के अंदर, ये भी पूरा पेयर है पट्टों का, तकरीबन 3.5 महीने एज है सारे पट्टों की। और ये TCB की डिमांड कर रहा हूँ मैं 10,000 रुपये। नीचे आ जाएंगे कॉकटेल के ब्रीडर जोड़े तीनों, ठीक है, रेडी टू ब्रीड भी है इसके अंदर, 1 जोड़ा और 2 जोड़े ब्रीडर हैं। 8,000 रुपये डिमांड है, 7.5 में फाइनल दे दूँगा। और लोकेशन है मेरी कोरंगी की। कॉन्टेक्ट नंबर है 0314202124। जज़ाकल्लाह, थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है बड़े भाई? अल्लाह का शुक्र भाई, आप सुनाएं? अल्हम्दुलिल्लाह। बॉस कौन से बर्ड्स लाए हुए आज? भाई अलग अलग वैरायटी लेकर आए हूँ, इसमें अल्बाइनो, क्रीमिनो, डेकिनो, पेलपेलो पड़े हुए। अल्बाइनो रेडाई जो है 2200 का पेयर है, क्रीमिनो डेकिनो जो है वो आपको पड़ेगा, अल्लाह आपका भला करे, 2500 का पेयर। पिंचिस में आ जाए, पिंचिस अलग मिक्स वैरायटी लगी हुई है, 1000 रुपये का पेयर भी है, 1200 का भी है, 1500 का भी है, 3000 का भी है।
जावा पे आ जाए, फोन जावा पड़ी है, फोन जावा 2500 रुपए का पेयर, व्हाइट जावा जो है 1000 रुपए का पेयर। नीचे आ जाए लपट पड़ा हुआ है, लपट वही 1000 रुपए पर पीस। और उससे नीचे आ जाए तो इनो कॉकटेल पड़ा हुआ है, इनो कॉकटेल में आपको 8000 रुपए का पेयर पड़ेगा और 4000 रुपए का मेल पड़ेगा। बस यही मिक्स वैरायटी है भाई। सही। कॉन्टेक्ट नंबर लोकेशन शेयर करिएगा। 0346283197 मेरा नंबर है। मोहम्मद असदुल्ला मेरा नाम है। शाफेजल कॉलोनी की मेरी रियासत। अस्सलाम वालेकुम। अहमद बेटे कैसे हो? ठीक हो? अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुनाएं। आपकी दुआएं। सबसे पहले आपकी बात को अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कौन सा मैं सिल्वर जावा लाया था, वाइट लाया था, माशाल्लाह काफ़ी सेल हो गए। मेरी डिमांड थी 1200 रुपये, आपकी बताएंगे 1000 में दूंगा। बजी है मेरी डिमांड है 1200 रुपये, आपकी बताएंगे 1000 में दूंगा। नीचे फेलो है और स्पंगल है, 1600 डिमांड है, आपकी बताएंगे 1500 में दूंगा। नाम मेरा इकबाल अहमद है। हर संडे को तौहीद बच्चीस के पास मिलूंगा। मेरे बेटे अहमद के चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, अच्छे अच्छे कमेंट दें, अप्रिशिएट करें और काइंड की वीडियो देखें इनके यहाँ से। जज़ाकल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अहमद कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुनाएं। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र। अच्छा, कौन सी फिंचेस आई है आज? यार कॉमन भी है इसके अंदर, स्नो वाइट भी है, ऑरेंज का एक मेल भी रखा हुआ है। सही। तो क्या रेट्स वगैरह इनके? यार इसके रखे हुए हैं कॉमन जो है वो 1200 रुपये में दे देंगे। कैजुअली मार्केट ऊपर आ रही है तो हमें भी रेट ऊपर करने पड़ रहे हैं। 1000 रुपये बेच रहे थे लास्ट वीक का। सही है। तो ये जो है 1200 रुपये दे देंगे कॉमन। और इसमें जो है स्नो वाइट जो है 2000 रुपये है और 1500 रुपये के दूसरे पेयर हैं और एक ऑरेंज का मेल रखा हुआ है, वो 2000 रुपये दे देंगे फाइनल। सही। नंबर और लोकेशन शेयर। नाम मेरा रिजवान है, लोकेशन है FB एरिया ब्लॉक 14 की। नंबर है 031728761770। ठीक है, और सब खैर खैरियत है अहमद? अल्हम्दुलिल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे सर, आप खैरियत से? अल्लाह का शुक्र। कौन से जावा आए हुए हमारी वर्ड्स? आज जावा तीनों कलर के आए हैं भाई, सिल्वर भी है, ग्रे भी और फोन भी है। ये तीनों कलर हमारे मेरे पास अवेलेबल है, जिस आपको भी चाहिए। अच्छा, इनके मुनासिब रेट हैं, बहुत ज़्यादा असली नहीं है। फोन में 2200 रुपये मांग रहा हूँ। अच्छा। पूरा पेयर है लगा हुआ, राउंडेड पेयर है। सही। सिल्वर के 800 रुपये और एक दाना पड़ा हुआ है मेरे पास, ये गिरेगा। ये 400 रुपये मांग रहा हूँ उसके। ठीक है। ठीक है, एक ही दाना, ये 400 रुपये। ये जो भी लेना चाहेगा ये 2000 रुपये की सेल लगा दी है। ये जितने भी है सब 2000 रुपये की सेल में। बाकी ये लोग ये यूरो बेंगलाइज ये भी 1200 रुपये का जोड़ा है। ये वाली सेल अच्छी है बाकी। हाँ, ये सेल 2000 रुपये सारे दे रहा हूँ, लेकिन लोग सोच रहे हैं फिर भी ये सारे 2000 रुपये। सही, अच्छी सेल है। सही। चले नंबर दें, लोकेशन। 0316 26 40 280। अस्सलाम वालेकुम सलाम। दाऊद भाई, क्या हाल है आपके? ठीक ठाक है। बॉस, कौन से बर्ड्स लाए हुए हैं? फोन जावा पड़े हैं अभी 5 दाने ना, इसमें 2 मेल है 3 फीमेल है ना। 3000 के हिसाब से जोड़ी दे दूंगा फोन की। फोन जावा नीचे कॉकटेल का जोड़ा है 5000 में, दो ब्रीड कर चुका है। इसमें डायमंड स्पैरो ऑरेंज टेल में ये 25000 में फाइनल दे देंगे। सही। ये रेडी गोल्डन रेड आइज का जोड़ा है, ये 15000। फोन आउल 15000। ठीक है। इसके अलावा नीचे आप देख लें स्नो वाइट 1800 के हिसाब से। सही। नीचे ग्रे जावा 800 के हिसाब। ठीक है। नंबर और लोकेशन शेयर। नंबर मेरा 030523911319। लोकेशन क्लिफ्टन के जरिए। नाम है दाऊद। जज़ाकल्लाह दाऊद, थैंक यू। व्यूअर्स, आज की वीडियो थी, उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना मत भूलिएगा। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।